हेलो एंड अस्सलाम वालेकुम, होप यू आर डूइंग वेल। इस वीडियो में हम देखेंगे कि साउंड आइकॉन कैसे बनाते हैं। डायमेंशंस मैंने यहाँ पे दर्ज कर दी, आप कॉपी करके अपना डॉक्यूमेंट बना सकते हैं। उसके बाद अगर आपको इस ग्रिड के बारे में नहीं पता कि ये ग्रिड कैसे बनाते हैं तो इसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, वहाँ जाकर आप ये ग्रिड बनाना बहुत ही आसानी से सीख सकते हैं। इस ग्रिड की मदद से आप बहुत ही प्रिसाइज्ड और अच्छे तरीके से आसानी से आइकॉन्स बना सकते हैं। सबसे पहले मैं लूँगा एक रेक्टेंगल और एक रेक्टेंगल ड्रा करूँगा। ओके, उसके बाद इसका मैं कलर कर दूँगा ब्लैक। उसके बाद मैं जाऊँगा और एक लूँगा पॉलीगोनल टूल और आर्टबोर्ड पर एक दफ़ा क्लिक करने के बाद 3 राउंड्स वाला एक पॉलीगॉन ले लूँगा। ओके, इसको मैं करूँगा शिफ्ट प्रेस करते हुए 90 डिग्री पे रोटेट। अब ऑल्ट और शिफ्ट प्रेस करते हुए इसे करूँगा मैं बड़ा और इसको यहाँ पर ले आऊँगा, इसे करूँगा मैं और बड़ा। के यहाँ पर इनको मैं ले आता हूँ यहाँ पर, इसको थोड़ा सा और बड़ा करते हैं ऑल्ट शिफ्ट प्रेस करते हुए। ओके, ये बन गया। अब हम यहाँ पर जाएंगे और लेंगे इलिप्स टूल, ऑल्ट और शिफ्ट प्रेस करते हुए एक इलिप्स बनाएंगे और इसको हम स्ट्रोक पे कन्वर्ट कर देंगे और इसका स्ट्रोक हम बढ़ा देंगे। स्ट्रोक हम कर देंगे अंदर वाली साइड पे। ओके, अब हम जाएंगे ऑब्जेक्ट, पाथ, ऑफसेट पाथ -30, थोड़ा और बढ़ाते हैं -60। ओके, -60 इज़ गुड। -60 पे क्लिक करने के बाद हम ओके कर देंगे और फिर अब हम नीचे वाला सेलेक्ट अंदर वाला सेलेक्ट करेंगे। फिर जाएंगे ऑब्जेक्ट, पाथ, आउटलाइन ऑफसेट पाथ -60 पे। ओके, अब हम जाएंगे शेप, यहाँ से लेंगे पॉलीगोनल टूल और आर्टबोर्ड पर एक दफ़ा क्लिक करने के बाद 3 कॉर्नर्स वाला एक पॉलीगॉन लेंगे और इसको हम कर देंगे रोटेट और इसको हम करेंगे बड़ा। इसको हम करेंगे सेलेक्ट, इसका हम स्लो कर देंगे 0 और इसको हम करेंगे और बड़ा, इसको हम लेंगे यहाँ पर। ओके, इन सब को सिलेक्ट करेंगे सेंटर। ओके, अब हम इन सब को सिलेक्ट करने के बाद जाएंगे ऑब्जेक्ट, पाथ, आउटलाइन स्ट्रोक। अब शिफ्ट M प्रेस करेंगे, ऑल्ट प्रेस करते हुए पहले तो ये वाले सब ख़त्म कर देंगे, फिर ये वाला, फिर ये दरमियान वाला, फिर ये वाला और फिर ये वाला। ओके, इन सबको सिलेक्ट करेंगे, हम जाएंगे पाथ फाइंडर में, इनको मर्ज कर देंगे और इसको लेंगे यहाँ पर, इसको थोड़ा करेंगे बड़ा और इसको रखेंगे यहाँ पर। अब A प्रेस करने के बाद ये दोनों नोट सेलेक्ट करेंगे और इनको, एक ये वाला और एक ये वाला, इनको हम कर देंगे राउंड। ओके, इसका भी हम थोड़े कर देंगे राउंड। ये दोनों सेलेक्ट करने के बाद इनको हम कर देंगे राउंड। A प्रेस करेंगे और मैं शिफ्ट प्रेस करते हुए ये दोनों सेलेक्ट करता हूँ। ओके, सॉरी, दोनों। ओके, और इनको भी थोड़ा सा राउंड कर देंगे। ओके, इन सब को सेलेक्ट करेंगे और जाएं, इनको कर देंगे हम मर्ज। ओके, इसको मैं लेके आता हूँ यहाँ पर, इसका कलर करते हैं हम सबसे पहले वाइट। ओके, इसको हम छोटा करके देखते हैं कि आइकॉन कैसा बना है। ओके, गुड, लुकिंग गुड। इतना छोटा भी है तो बता रहा है कि ये कौन सा आइकॉन है। थैंक यू सो मच। ये थी हमारी वीडियो जिसमें हमने सीखा कि कैसे हम साउंड आइकॉन बना सकते हैं। अगर आपको किसी किस्म की कोई समझ ना आए तो कमेंट में पूछ लिया करें और किसी किस्म की सजेशन हो तो वो भी कमेंट कर दिया करें। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें और अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।